बचे हुए चावल से आप क्या बनाते हैं? मैं तो अक्सर ये बनाती हूँ। इसके लिए ना बचे हुए चावल को मिक्सर के जार में निकाल के उसमें दही और थोड़ा सा पानी डाल के एक बारीक सा पेस्ट रेडी कर लेंगे। अब इसको एक बाउल में निकाल के इसमें डाल देंगे रवा यानी कि सूजी, नमक, चिली फ्लेक्स, जीरे का पाउडर, बारीक कटी हरी मिर्चें, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के अच्छे से सारी चीज़ों को यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब इसको पकौड़ों की तरह यहाँ पे हम फ्राई कर लेंगे। तो जब तक यहाँ पे फ्राई करेंगे जब तक इसमें गोल्डन कलर नहीं आ जाता। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। आप यहाँ पे इसको निकाल लेंगे और निकालने के बाद गर्मा गर्म इसको टोमेटो केचप के साथ सर्व कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था, ज़रूर से ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन अल्लाह हाफिज़।